किताबों की दोस्ती बहुत कमाल की होती है। वो हमसे बातें नहीं करती, लेकिन वो हमें बहुत कुछ सिखाती है। खुद को हीरो की तरह चमकाना चाहते हो तो किताबों को अपना दोस्त बना लो। पुस्तक की तरह इंसान को पढ़ना सीखो, क्योंकि पुस्तक से ज्ञान मिलता है और इंसान से अनुभव।